दोस्तों अगर आपके पास फोन आता है और आप चाहते हो कि आपको नॉर्मल रिंग के जगह पे गाना सुनाई दे, कोई भी हिंदी या फिर इंग्लिश गाना आप रिंगटोन में सेट करना चाहते हो, तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप ओपन कर लेना है। सेटिंग ऐप ओपन करने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे सबसे पहले आप अपने अकॉर्डिंग रिंगटोन वॉल्यूम एडजस्ट कर लोगे और मनपसंद गाने को अपना रिंगटोन बनाने के लिए यहाँ पर रिंगटोन सेलेक्ट करने के लिए मिल जाएगा। आपने जो भी गाना डाउनलोड किया है, कोई भी हिंदी या फिर इंग्लिश गाना जो कि इस डिवाइस में है, यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो और उसके बाद ये रिंगटोन सेट हो जाता है। आपको अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है तो अप्लाई भी कर देना है।